लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे खांसी और कफ होने पर पिएं हल्दी और काली मिर्च की चाय। मैं इसके फायदे भी बता रहा हूं और रेसिपी भी बता रहा हूं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। मौसम बदल रहा है, गर्मी बढ़ने लगी है। इस मौसम में धूल भरी हवा से गले में इन्फेक्शन हो जाता है। गर्मी दूर करने के लिए कुछ लोग ठंडा का सेवन करना शुरू कर देते हैं, जिसके कारण भी गले में खराश हो सकती है। गले का संक्रमण दूर करने के लिए आप हेल्दी चाय का सहारा ले सकते हैं। चाय की तासीर गर्म होती है। इसका सेवन करने से गले को आराम मिलता है और इन्फेक्शन ठीक हो जाता है। चाय का इस्तेमाल स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है, लेकिन आपको बता दें कि नेचुरल हर्ब्स की मदद से बनी चाय का स्वाद तो अच्छा होता ही है, साथ ही इसमें कई ऐसे गुण पाए जाते हैं जो सेहत के लिए फायदेमंद होते हैं। हम आपको बता रहे हैं हल्दी और काली मिर्च के मिश्रण से चाय बनाने का तरीका। हल्दी और काली मिर्च की चाय की रेसिपी। इसके लिए सामग्री चाहिए आपको 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर, 1 से 2 कप पानी, शहद स्वाद के अनुसार, अदरक छोटा सा 1 टुकड़ा। अभी विधि आपको बता रहा हूं किस तरह आपको अदरक, काली मिर्च और हल्दी वाली चाय आपको बनानी है। एक पैन में पानी को गर्म करें। पानी में हल्दी पाउडर और काली मिर्च पाउडर को डालें। 10 मिनट तक पानी को उबलने दें। अब चाय को छान लें। आप चाहें तो स्वाद के लिए शहद और अदरक को मिला सकते हैं। इस चाय को दिन में 2 से 3 बार पी सकते हैं। हल्दी और काली मिर्च वाली चाय के फायदे क्या हैं वो भी आपको बता रहा हूँ। हल्दी में करक्यूमिन और काली मिर्च में पिपेरिन पाया जाता है। इस चाय का सेवन करने से रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को आराम मिलता है और खांसी की समस्या दूर होती है। हल्दी और काली मिर्च में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, जिससे शरीर में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस कम होता है। इन सामग्रियों की मदद से इम्यून सिस्टम को मजबूती मिलती है। हल्दी और काली मिर्च में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं, जिससे खांसी, जुखाम और इन्फेक्शन जैसी समस्याएं दूर होती हैं। वजन कम करना चाहते हैं तो भी हल्दी और काली मिर्च वाली चाय का सेवन कर सकते हैं। ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए भी यह चाय फायदेमंद है। इस चाय का सेवन करने से ब्लोटिंग, गैस और अपच जैसी समस्याएं दूर होती हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा हमें जरूर बताएं। धन्यवाद।